بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر بسم الله إنا
إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر إن شانئك. صدق الله العظيم. ما شاء الله سبحان الله جزاك الله قاري محمد حسن رضا سیالوی. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خواتين و حضرات, آپ کو ویلکم کرتی ہوں. آج رمضان المبارک کی 14th سحری ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں شہر رمضان. ویلکم کریں گے اپنے 24 نیوز ایچ ٹی کے ویورز کو, سٹی 42 کے ویورز کو, سٹی 41 کے ویورز کو اور روہی کے ویورز کو. ویورز, آج ہم بات کریں گے دعا سے ریلیٹڈ. اب ایک بڑا انٹرسٹنگ سا سوال ہے جو ذہن میں اکثر آتا ہے, اور بچپن سے مجھے یاد ہے کہ میں نے خود یہ سوال اپنی امی سے کوئی 11-12 سال کی عمر پہ پوچھا تھا کہ یہ تو ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رب تعالیٰ ہماری شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہے, اور سب جانتے ہیں کہ وہ 70 ماؤں سے زیادہ ہمیں پیار کرتے ہیں, اور ہمارے دل کا حال رب تعالیٰ سے بہتر کوئی نہیں جانتا, تو پھر دعا مانگنے کی ضرورت کیا ہے؟ پھر دعا کی طرف کیوں جانا ضروری ہے؟ جب رب تعالیٰ کو پتہ ہی ہے ہمارے دل میں کیا ہے, تو پھر اس کو مانگنا کیوں ضروری ہے؟ اور دین آف کورس کون سی ایسی دعائیں ہیں جو جلدی قبول ہو جاتی ہے؟ کس کی دعا زیادہ جلدی قبول ہوتی ہے؟ کیا بد دعا بھی کوئی چیز ہوتی ہے, اور بد دعا کے پیچھے کیا لاجک اور سائنس ہے؟ اینڈ دین آف کورس دعا کی اہمیت, اور ان سب چیزوں پہ آج ہم بات چیت کریں گے. لیکن جیسے کہ آپ جانتے ہیں, سب سے پہلے ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ ہوتا ہے ہماری نعت کا سفر, اور نعت کا سفر پیش کرنے کے لیے ون آف دا بیسٹ اسٹوری ٹیلرس دیٹ آئی نو, ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت کلام پیش کرتے ہیں, روحانی پرسنالٹی ہیں, پیر سید محمد مقدس کاظمی المشدی ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم مقدس بھائی. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مقدس بھائی, آج ہم بات تو کریں گے دعا سے ریلیٹڈ, لیکن ایک بات تو ہے کہ کیا کلام پیش کرنا بھی ایک طرح کی دعا نہیں ہے؟ کوئی شک نہیں اس میں. یہ وہ جذبات ہوتے ہیں جو انسان کے اندر جو ہے وہ صرف ترتیب لفظوں کی نہیں ہوتی, ہر ایک کے پاس وہی جذبات ہوتے ہیں جو لیکن ہر کوئی اس کو ترتیب میں نہیں لا سکتا. لاتا کون ہے؟ شاعر. اور جب شاعر اگر کسی بادشاہ کی بات کو بات کرتا ہے تو وہ قصیدہ بن جاتا ہے اس کی, اگر رسالت ماب کی بات کرتا ہے تو پھر وہ نعت بن جاتی ہے, یعنی جو بھی تعریف میں بات کی جائے. پھر اگر محبوب کی بات کی جائے تو وہ غزل بن جاتی ہے. بے شک. تو اس طرح جو ہے ایک سمجھیے کہ ان جذبات کو لفظوں میں لانا نظم کی صورت میں, اور وہ جذبات جو انسان جو اپنے انداز میں پیش کرنا چاہتا ہے. اور وہی تو بات ہے کہ کتنی خوبصورت بات ہے کہ مقدس بھائی, ہر انسان کا دعا کرنے کا بھی طریقہ فرق ہے. کوئی کلام پاک پیش کرتا ہے, کو سب سے زیادہ تو کامن طریقہ ہے کہ جائے نماز پہ, نماز پڑھنے کے بعد اب رب تعالیٰ کے سامنے جھولی پھیلا کے, ہاتھ پھیلا کے رب تعالیٰ کے سامنے سر جھکا کے دعا مانگتے ہیں. بٹ ہزاروں طریقے ہیں دعا مانگنے کے. کبھی کبھی انسان کسی برے مومنٹ سے گزر رہا ہوتا ہے تو اسی وقت بیٹھے بیٹھے کہتا ہے یا اللہ تعالیٰ پلیز میری مشکل آسان کر دے. مطلب دعا مانگنے کے بھی ہزاروں طریقے ہیں, اور رب کب کس کی کس سچویشن میں دعا قبول کر لیں. کوئی جائے نماز کے اوپر نماز دعا کی جاتی ہے, لیکن خدا کو دعا کسی بھی صورت کی جائے خدا کو یہ بہت پسند ہے یہ ادا. اور کہتے ہیں کہ عبادتوں کا مغز ہے یہ دعا. باقی میں کہوں علماء کے وہ اس میں میں وہ حصہ صرف ڈال رہا ہوں کہ دعا ایک ایسی چیز ہے جو خدا کو بہت پسند ہے. اور دعا کیا ہے؟ عاجزی ہے کہ اللہ میں تیرا بندہ, میں تیرا عاجز بندہ.
अब जब आप इस तरह आज भी जो बात हो रही है, ये समझिए कि शायद कुछ ना कुछ आपको इसी हवाले से कुछ मिलेगा, क्योंकि मौलाना रूम से अब हम आगे बढ़े हैं। तो अब हम कहाँ जा रहे हैं? अब हम चल रहे हैं मौलाना जामी की तरफ, और जिनका असल नाम मौलाना नूरुद्दीन अब्दुलरहमान जामी था। और इस हस्ती के बारे में अगर बात करें तो अक्सर ये है कि मंजिल तलाश की जाती है। ये ऐसा फिना फिर रसूल हस्ती थी ये कि जिसको मंजिल ने तलाश किया है, और ऐसी शख्सियत के जिनके बारे में असातज़ा इकराम यानी जो उनको तालीम देते थे उनसे आगे बढ़ जाते थे ये। और वो ये समझिए कि ये तारीख गवाह है इस बात की, और ये उलमा चुके बैठे हैं। हाल में मजीद का तकाजा होता था कि कुछ और भी, तो क्या होता था कि फिर एक जगह पे नहीं, आपकी जो ना पैदाइश जो है ईरान में होती है, और हरात एक अफगानिस्तान का आज शहर है, तारीखी शहर है, वहाँ पे आप तशरीफ़ लाते हैं दरस निज़ामी के लिए। और इसी तरह यानी जिन असातज़ा से मेरे पास उनकी तारीख मौजूद है, असातज़ा से जिनसे मुलाकात होती है वो है मौलाना जुनेद असूली, जुनेद बगदादी नहीं, जुनेद असूली, और मौलाना ख्वाजा अली समरकंदी हैं, शहबाज़ुद्दीन मोहम्मद हैं, और इसके अलावा फिर समरकंद आप तशरीफ़ ले गए। और समरकंद में जिस हस्ती से मुलाकात होती है वो मौलाना मोहम्मद सलाहुद्दीन मूसा थे, ठीक है। और इसी तरह बेशुमार आप ममालिक में फिरते रहे, और फिर क्या होता है कि आप असातज़ा को यानी जो अच्छा इसमें दोनों चीज़ें आती हैं, बचपन में इन्होंने कुरान को हिफ्ज़ किया, फिर उसके बाद दरस निज़ामी में फिक्र की तालीम हासिल की, फिर इन्होंने जो है मंतिक की तालीम हासिल की, और फिर सिर्फ रूहानियत नहीं यानी बातनी अलूम से भी आप मुज़य्यन होते रहे। अच्छा, जैसे कि मुख्तलिफ जैसे मैंने कहा कि मुख्तलिफ उलूम जिसमें फिक का है, फिर जो है वो मंतक का है, इस हवाले से आपने तालीम हासिल, मतलब उनका इंटरेस्ट बहुत से बहुत है इस्लामी, चूंकि अच्छा वालद चूंकि बचपन से ही आपके फौत हो गए, और आप फिर आला तालीम के लिए हैरात में तशरीफ लाए। और सबसे बड़ी जो बात मैं कहने जा रहा हूँ कि जो खुद दरस निज़ामी हासिल किया करते थे, आज उनकी किताब जो है वो पढ़ाई जाती है शरह मुल्ला जामी के नाम से उसी दरस निज़ामी। और एक और मैंने जुमला ये कहा, और तकरीबन 56 जो है वो किताबों के ये मुसन्नफ भी हैं, 56 किताब जी, 56 किताबों के मुसन्नफ भी हैं। और यानी कि जब इंसान थोड़ा सा होश संभाल लेता है उसके बाद हर साल एक किताब भी आप निकालें, मतलब इट्स नॉट इजी एक किताब लिखना, लोग कब एक किताब लिख के अपने आप को बहुत बड़ा राइटर कंसिडर करते हैं, 56 बुक्स, और फिर हर किताब यानी रूहानियत पे भी लिखी वो भी कमाल कर दिया, और अगर दूसरे फनून पे लिखी वो भी कमाल कर दिया। और मैंने आपको कहा ना कि ये असातज़ा इकराम से यानी वो जहाँ पे पुचा रहे होते थे ये आगे बढ़ के बात कर रहे होते थे, तो यानी हाल मिन मजीद का तकाजा भी किया करते थे। और बतौर ख़ास जो मैं इस हस्ती के बारे में जो मैं कहने चाहूँगा कि कुरान की आयत है, यतलू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा वइन कानु मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। यकीनन जो तकाजा किया गया अम्बिया के लिए, रसूलों के लिए, और खुसूसन बतौर ख़ास रसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कि तुम्हें क्या क्या करना है, ये सब उसी नक्शे को सामने रखते हुए उस पर चलते रहे। यहाँ पे हम छोटी सी ब्रेक की तरफ जाएंगे। कारी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और व्यूअर्स जब हम वापस आएंगे तो अपनी इसी गुफ्तगू को कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। बाय द वे व्यूअर्स, आज का हमारा टॉपिक है दुआ,
और बहुत से लोग दुआ से रिलेटेड सवाल भी करते हैं। अगर आप हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा बनना चाहते हैं और आपके कोई सवालात हैं तो ऑफ कोर्स अगले मरहले में हमें हमारे स्कॉलर्स ज्वाइन करेंगे, तो आप लोग कॉल करके क्यू अप कर सकते हैं 03-17-24-24-645। आप इस नंबर पे कॉल करके हमारे स्कॉलर से बात कर सकते हैं। स्क्रीन पे भी नंबर चल रहा है, प्लीज़ गो अहेड एंड कॉल अस। और बाय द वे, अगर नाथ के सफ़र से रिलेटेड भी अगर आपका कोई सवाल है तो हमारे साथ हमारे बहुत ही प्यारे भाई पीर सैयद मोहम्मद मुकद्दस काजमी अल मशदी हैं जी। आप मुकद्दस भाई अपनी जर्नी को कंटिन्यू करते हैं। आज आपने कलाम ना सुनाया ना मैं आपसे नाराज़ हो जाऊंगी। नहीं, बिल्कुल सुनाएंगे, क्योंकि हज़रत जामी के बहुत कलाम हैं और ऐसे इनके भी ऐसे कलाम हैं जिसके हवाले से रसालत माब की खुद इन्वॉल्वमेंट में ये बहुत मौलाना रूम के भी बहुत थे, लेकिन आपने कुछ खास सुनाना बहुत इस पर मैं ज़रूर सुनाऊँगा, चूँकि इनके बहुत मारूफ भी हैं और जो है चूँकि उनका लेंथी प्रोसेस बहुत था, यानी उनकी बहुत कम ऐसे पॉइंट हैं कि जो यानी अक्सर लोग जो है नहीं दिखाते, वो दिखाने की कोशिश की। और एक बात जो हज़रत जामी के एतबार से मैं कहूँगा कि खुदा के लिए आप ख़ुद भी पढ़ें, ये तो हम सिर्फ एक आप समझें कि हाईलाइट कर रहे हैं उनकी ज़िंदगी के हवाले से, कि जिसमें मैंने कहा कि ये तो सिर्फ एक टीज़र होता है, जैसे कि आपने उस दिन भी बार बार मुकद्दस भाई एक ही बात व्यूअर्स कहते हैं कि देखिए ये आपके अंदर एक इंटरेस्ट पैदा करने का, एक सवाल पैदा करने का, सोच पैदा करने का एक अटेम्प्ट है। अब यहाँ से आप कितनी रिसर्च करते हैं, कितनी खोज करते हैं, किस तरह अपने घर वालों को इस चीज़ में इन्वॉल्व करते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है। जी बिल्कुल जी, उसमें जो आपने शरह मुल्ला जामी लिखी उसमें नहव के लासानी जो ना आप समझें कि कवायद व ज़वाबत उसमें दर्ज हैं, और उसके बाद सिर्फ इस तालीम से ही आरास्ता नहीं थे बल्कि आपको आफ्ताब तसव्वुफ भी कहा जाता है। आफ्ताब तसव्वुफ, अब तसव्वुफ का तसव्वुर अगर मैं पेश करना चाहूँ तो ये काफ़ी लेंथी हो जाएगा सिलसिला। तो इस हस्ती ने यानी फिना फिर रसूल में इस कदर सरकार के साथ मोहब्बत थी आपकी कि अगर वो वाक्या दर्ज ना किया जाए तो मैं समझता हूँ हज़रत जामी को जो ना वो लोग जिस वाक्य से जानते हैं, ये तो हम वो बातें कर रहे थे जो अक्सर लोगों को नहीं पता, लेकिन इस वाक्य के बाद लोग साथ हो चलेंगे, अच्छा ये हज़रत जामी रहमतुल्लाह अलैह थे जो मैं बात कहने जा रहा हूँ। वो क्या था कि आप हमेशा जो है वो सरकार के साथ मोहब्बत का ये तकाज़ा कि अपनी ज़िंदगी में इनकी कोशिश होती कि थी कि कोई भी काफिला अगर मदीने की तरफ चल रहा है मक्का यानी चल रहा है तो मैं साथ हो लूँ। अब हज के अयाम थे, हज मुकम्मल किया, चलते हैं मदीने की तरफ कि गवर्नर मक्का को ख्वाब आती है, ख्वाब में रिसालत माब आते हैं और कहते हैं भाई अब्दुर्रहमान जामी नामी बंदा है उसे मदीने नहीं आने देना। हाँ हाँ, आप जैसे लोग यकीनन इस पे हैरत ज़दा होंगे, लेकिन ये वो वाक्या है जिसकी वजह से पूरी दुनिया में जामी जामी आज हो रहा है, तो इन्हीं की वजह से हो रहा है। गवर्नर मक्का उसी काफले की जो निशानदेही सरकार ने की थी, पूछा भी तुम में से अब्दुर्रहमान जामी कौन है, तो कहने लगे मैं हूं, कभी तुम मदीने नहीं जा सकते। बड़ी परेशान हुई। खैर अब वो गवर्नर कह के तो चला गया, इन्होंने क्या किया कि दूसरे काफले में फिर जाने लगे, फिर रिसालत माब ख्वाब में आए और कहा कि फिर मेरी तरफ आ रहे, निशानदेही की और जहां बताया वहीं पे मौला हजरत जामी अलैह रहमा मौजूद, फिर रोक लिया गया। तीसरी दफा वो क्या कहते हैं कि एक काफला जो उस तरफ जा रहा था संदूक में बंद होके ऊंट के ऊपर जो है ना तैयारी की। आजकल के जमाने में कितनी बड़ी ह्यूमन राइट्स वायलेशन है कि आप किसी को इस तरह से लिमिट कर रहे हैं और एंटर नहीं होने दे रहे, बट ये जमाना ही ऐसा था। अरे कहने वाले कौन थे आप, मेरे ख्याल में बात पे थोड़ी तवज्जो रखेंगे ना, उसमें कहने वाले रिसालत माफ थे कि रोक लिया जाए इसको, यानी गवर्नर साहब अपनी तरफ से नहीं कर रहे थे ये बात।
ये तो मैं समझाना चाह रहा हूँ आप। नहीं बट रोक भी रहे हैं और वो उनको भी वो भी आ रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रही ना मुझे। वही नतीजा जब निकलेगा आई डोंट अंडरस्टैंड कि इधर से ये बात हो रही है, इधर से ये बात हो रही है, व्हाई। हाँ यही तो रोक लिया तो रोक लिया, बस आप रुक जाए, आप समझ रहे मेरा पॉइंट? हाँ हाँ अच्छा अच्छा आप इस पॉइंट से कह रहे हैं कि अगर रोककर रसालत इमाम ने रोक लिया तो यानी तकाजा ये था अदब का कि आप रुक जाते, लेकिन ये रोकना ऐसा था, ये रोकना ऐसा था। अच्छा ये ऐसा रोकना था, मैं एक मिसाल पीछे चला जाता हूं। ठीक है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब फिरौन, देखिए मैं कहता हूं वो कितना करीम है, खुदा की कसम वो जात, वो खुदा की जात कितनी करीम है कि हजरत मूसा जब फिरौन को पता चल गया कि मैं बचने वाला नहीं हूं, तो उसने हजरत मूसा को आवाज दी कि मूसा मुझे बचा ले। तो हजरत मूसा ने, अब गौर बात चूंकि बड़ी बारीक सी बात है ये समझना पड़ेगी, हजरत मूसा ने कोई तवज्जो ना की, गर्क हो गया, मर गया। अब जब फिरौन गर्क हो गया ना, अब हजरत मूसा की जब मुलाकात होती है खुदा के साथ, तो पता है आपको कि खुदा ने हजरत मूसा से क्या कहा कि मूसा ये तुझे पुकारा है, तूने क्यों नहीं बचाया? तो हजरत मूसा कहते ए खुदा वो तेरा दुश्मन था। अब ये बात भी पसंद थी खुदा को, ये बात भी पसंद थी, लेकिन कि वो कह रहे। अब मैं आपको जो देखिएगा, मैं वही सवाल उसी सवाल का जवाब दे रहा हूं। दूसरी तरफ खुदा ने कहा अगर वो मुझे पुकारता ना इस अंदाज शायद मैं उसे माफ कर देता। अब एक तरफ ये भी हजरत मूसा की बात भी खुदा को पसंद है क्योंकि उनकी नियत उनके साथ है, नियत ये है कि ये खुदा का दुश्मन है और खुदा कह रहा है कि मैं रहमान और रहीम हूं, मैंने अगर मुझे वो पुकारता तो मैं। अब आइए इस तरफ, ठीक है, अब तकाजा ये है कि जामी को मत आने दे, ठीक है, क्यों पूछा गया क्यों? अब ये बात गवर्नर साहब को भी नहीं समझ आई, उन्होंने समझा कि शायद कोई बहुत ही गुनाहों से लिथड़ा बंदा है जिसकी वजह से जो ना रिसाले दिमाग नहीं आने दे रहे। ठीक, अब संदूक में बंद है, इधर संदूक में बंद फिर मदीने की सफर शुरू कर रहे हैं, दूसरी तरफ मक्का के गवर्नर को फिर रिसाले दिमाग ख्वाब में आती है कि जामी फिर चल पड़ा है, इसे रोको। और इस वक्त वो यानी निशानदेही भी की कि वो किस जगह पे मौजूद है, उस संदूक की जो है निशानदेही की, उसी संदूक को खोला गया तो जामी। अब एक तरफ हलीमे के साथ रसाले तुम आप उसे बता रहे, अब ये गवर्नर जो है ना गुस्से में आ गया और हजरत जामी को पकड़ के जो है वो जेल के अंदर जो है ना वो फेंक दिया, जिसे कहते हैं अरेस्ट कर लिया। अब हजरत जामी बहुत परेशान है कि आखिर कौन सी वजह है कि इतना अरसा हुआ मैं आ रहा हूं, इस दफा क्यों मुझे जो ना आने नहीं दिया जा रहा। अब जब इसको गुस्सा, अब देखिए गजब में आ गया ना ये गवर्नर, दूसरी तरफ क्या हुआ कि हजरत जामी को अब गुस्से में उसने जेल में भी डाल दिया, और ये चूंकि तारीख अब मुख्तलिफ हवालों से क्यों हो सकता है उसमें सख्ती भी बहुत सारी की हो, रिसालत में अब खाम में आते हैं गवर्नर के, फिर कहा कि अल्लाह के बंदे उस पर सख्ती मत कर। अब ये बात सुननी तो वो गवर्नर मक्का जो है पूछता है या रसूलल्लाह एक तरफ आप आने नहीं दे रहे, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं सख्ती ना कर, यानी वो बाज नहीं आ रहा, तो ये क्यों जो ना ऐसा किया जा। रसालत इमाम ने फरमाया कि वो मेरा आशिक है और जो नात लिख के वो ला रहा है मेरी तरफ, अगर उसने मुझे सुना दी तो मुझे कब्र से बाहर निकल के सुनना पड़ेगा। क्या कहा कि मुझे कब्र से, फिर खुद ही रिसालत माफ फरमाते हैं कि अगर मैं कब्र से बाहर आ गया तो ये एक फितना होगा, यानी एक लफ्ज उसमें खास तौर पे यानी कि ये ठीक नहीं यानी होगा, उसका मैं मफहूम आपके सामने जो पेश करने जा रहा हूं कि
बाहर मुझे आना पड़ेगा। जब ये बात सुनी वो गवर्नर अब बिल्कुल हलीमी के साथ, वही गवर्नर जो सख्ती कर रहा था, अब जेल में आता है। अब जामी साहब खड़े हैं, वो उनके पांव में बैठ जाता है, कहता तू क्या चीज है, क्या लिख के लाया है, मुझे सुना। और फिर हजरत जामी ने जो सबसे पहले, हाँ अब मैं वो बात करना चाह रहा हूं जो जेल में उनका जो वक्त गुजर रहा है ना, मैं बिल्कुल मुख्तसरन जो है वो नात पेश करना चाहूंगा। अच्छा, उसमें यह कि अगर जबान में कहीं नाजरीन फिसलन हो जाती है, कभी ऐसा हो जाता है कि बंदा जो कहना नहीं चाह रहा अगर कोई लफ्ज, तो वो मैं खुदा से भी माफी मांगता हूँ कहीं ऐसे लफ्ज अगर निकल जाते हैं। और मैं ये भी चाहूँगा कि आप हजरात भी सिर्फ मेरी उस वजह से कि कम इल्मी की वजह से आप जो है मुझे माफ़ कर दें। बहुत सारी, हर कोई अपने ऊपर, कोई ये नहीं कह सकता, कोई भी आलिम भी नहीं अपने आप को कह सकता, वो भी अपने आप को तालिब इल्म ही कहते हैं। तो मैं बाकी तालिब इल्म ही हूँ, मैं तो हूँ भी तालिब इल्म, मैं आलिम भी नहीं हूँ। तो उस वक्त जो नात रसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब जाने नहीं दिया जा रहा, अब पहली मंजिल क्या है कि आपको जाने नहीं दिया जा रहा। अब उस हवा से मुखातिब होकर ना, अब आशिक देखें कैसे होती है, उस हवा से मुखातिब होके जेल के अंदर क्या फरमा रहे, मैं पेश करने जा रहा हूँ। अगर चाहेंगी तो अगले वक्फे पे ले आते हैं या इसी में हम इसी में हम इसको क्लोज करेंगे। हाय नसीमा कहते हैं, बादे नसीम जिसे कहते हैं, हवा। हाय नसीमा जाने बेबतखा गुजर कुन, माशाल्लाह। नसीमा जाने बे बतखा गुजर कुन जे हल अहवाले मुहम्मद खबर कुन, जे अहवाले मुहम्मद रा खबर कुन। बहुत आसान फारसी है, यानी बहुत सारे उर्दू के भी लफ्ज इसमें ऐसे आप समझ आती जाएगी कि क्या कहना चाह रहे शायर। नसीमा जानबे बतखा हाँ गुजर कुन, ए बाद नसीम अगर तेरा मदीने से गुजर हो तो मुझ मस्कीन का हाल राज मेरे महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम को जरूर अर्ज कर। फिर आगे क्या कहते हैं, तू ही सुल्तान आलम या मोहम्मद, बेशक तू ही सुल्तान आलम या मोहम्मद, ज़रूए लुत्फ सुवे मन नजर कुन। तू ही सुल्तान आलम या मुहम्मद, सुभान अल्लाह। हाँ बेबरी जान मुश्ताकम बाजा, बेबरी जान मुश्ताकम हाँ बाजा,
फिदाए रोजाए खैरुल बशर कुन, माशाल्लाह, फिदाए रोजाए खैरुल बशर कुन, नसीमा जानिबे बतखा नजर कुन। और मक्ता में क्या फरमाते हैं, और ये मैं आपको खुदा की कसम, जब ये तहरीर हो रही थी हमारी आपस में डिस्कस हो रही थी, तो लिखने वाले जनाब आलमदार शाह साहब की भी आंखों में आंसू थे, मेरी भी आंखों में आंसू थे। एक अजीब सी कैफियत में वो लिख रहे हैं ना, आप फरमा रहे हैं, मुशर्रफ गर्च शुद जामी ज़लूफ़, मुशर्रफ मतलब अगर मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे पर फिदा होने का शर्फ मिल जाए, तो ऐ मेरे खुदा मुझे दोबारा और बार बार ये मौका देना, अल्लाह हू अकबर, और उनके रोजे पे मैं फिदा होता जाऊं, आमीन। हाँ मुशर्रफ गर्च शुद जामी जामी ज़लूत्फ खुदा राई करम बारे दिगर कुन, खुदा राई करम बारे दिगर कुन। सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह। हम अपने नात के सफ़र को इंशाल्लाह कल कंटिन्यू करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया मुकद्दस भाई का। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। लफ्ज़ में आपके शायान कहाँ से लाऊं, लफ्ज़ में आपके लफ्ज़ में आपके शायान कहाँ से लाऊं, अबू तालिब सा कलमदान कहाँ से लाऊं, लफ्ज़ में आपके लोग कहते हैं करो आपकी मिदहत आका, लोग कहते हैं करो आपकी मिदहत आका, मैं भला लह जाए कुरान कहाँ से लाऊं, मैं भला लह जाए यजदान कहाँ से लाऊं, लफ्ज़ में आपके। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में इस्तगासा है के आपके हुक्म को जो हुक्म खुदा मानते थे, आज मैं ऐसे मुसलमान कहाँ से लाऊं, लफ्ज़ में आपके आज मलक तो से इनकारी है उम्मत तेरी, मैं भला मिंबरे पालान कहाँ से लाऊं, लफ्ज़ में आपके आपकी आल की
पहचाने नहीं दुनिया को, दीदाए बुजरो सलमान कहाँ से लाऊं, लफ्ज़ मैं आपके खो गया इश्क मोहम्मद में बड़ी देर हुई, अपना दिल ढूंढ के रेहान कहाँ से लाऊं, लफ्ज़ मैं आपके आपकी नात को लिखना है मगर सोचता हूँ, आपकी नात को लिखना है मगर सोचता हूँ, मैं भला दूसरा कुरान कहाँ से लाऊं, मैं भला दूसरा कुरान कहाँ से लाऊं, लफ्ज़ में आपके। सुभान अल्लाह, जज़ाकअल्लाह इमरान नकवी भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, मेरे लिए बहुत बड़ा ऑनर है, तो बहुत ही लर्नड स्कॉलर्स हमारे साथ हैं और आज हमें गाइड करेंगे एक ऐसे टॉपिक से रिलेटेड जो वैसे तो छोटा सा भी जब बच्चा होता है अभी उसको समझ नहीं होती कि वो क्या कर रहा है, लेकिन जब माँ या बाप हाथ उठाते हैं दुआ मांगने के लिए तो छोटे बच्चे भी साथ साथ हाथ उठा लेते हैं, तो अभी आपको सेंस भी नहीं होती जब कि आप क्या कर रहे हैं, तो तब से इंसान की फितरत या नेचर का हिस्सा है कि वो दुआ मांगे। लेकिन आखिर दुआ मांगने का कोई सही तरीका है या कोई ऐसा तरीका है कि जिससे आपकी दुआ जल्दी कबूल हो जाए? उसके अलावा बद्दुआ, इससे रिलेटेड बहुत से सवाल उठते हैं, बट ऑफ कोर्स पहले हम दुआ के टॉपिक को कवर करेंगे और एंड में ये ज़रूर पूछेंगे कि क्या बद्दुआ भी कोई चीज़ होती है और क्या अपनों की या गैरों की बद्दुआ लगती है। हमें गाइड करने के लिए हमें ज्वाइन किया है प्रोफेसर मोहम्मद फयाज़ बशीर कादरी ने, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम, शुक्रिया। और अलामा हसन रज़ा हमदानी ने, अस्सलामु अलैकुम। अलामा साहब, आपसे बात शुरू करते हैं, दुआ को कैसे डिफ़ाइन करेंगे हम? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व बिही नस्तईन व खैर नासिर मुईन। दुआ के लफ्ज़ मानी पुकारना, निदा देना, बुलाना, तलब करना। इस्तलाही मानी खुदा की बरगाह में अपने मुद्दा को पेश करना, खुदा से तलब रहमत लेना, खुदा से तलब करना। दुआ एक बंदे की अपने परवरदिगार से राबते का नाम है, एक मुस्तर परेशान हाल की अपने परवरदिगार से कलाम का नाम है। जब इंसान मुस्तर हो के परेशान हो के अपने परवरदिगार को कहता है ना अल्लाहुम्मा, या कहता है या रब्बे, वो अल्लाह के जो 70 माओं से ज़्यादा इंसान से मोहब्बत करता है। एक माँ की परेशानी अपनी औलाद के बारे में हल्की सी उसके बारे में खबर मिल जाए तो माँ इतनी मुस्तर होती है कि वो सारे माहौल को भूल जाती है। और इस तरह से कि माँ अगर हिरन भी हो तो अपने बच्चे को शेर के नरगे में देख के शेर से मुकाबले पर उतर जाती है। ये माँ की मोहब्बत की हल्की सी झलक है। तो बहरहाल खुदा 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है इंसान से। जब इंसान परेशान होकर उसकी बरगाह में इल्तजा करता है, उससे रब्त कायम करता है। अच्छा, वो रब्त ज़रूरी नहीं है कि ज़ुबान से कायम हो, वो रब बस उसकी तवज्जो, उसकी तरफ तवज्जो के लिए है। अब वो तवज्जो दिल से हो तो बस उसको खुदा ने इसी अल्फाज में कुरान में तज़किरा फरमाया, अम्मे युजीबुल मुस्तर इज़ा दुआ हुआ यक्शिफुस्सु। वो कौन है कि जब मुस्तर उसकी बरगाह में इल्तजा करता है और वो उसकी परेशानी को रद्द कर देता है, दूर कर देता है। अब वो ज़ुबान से उसकी तरफ तवज्जो करे, आया अरादे से उसकी तरफ तवज्जो करे, बस जब उसकी तरफ मुतवज्जो होगा, यही दुआ है। सुभान अल्लाह। यहाँ पे हमें ब्रेक की तरफ जाना है, वापस आएंगे तो प्रोफेसर साहब आपकी तरफ आएंगे और आपसे भी डेफिनेशन लेंगे।
व्यूअर्स, ब्यूटी ऑफ दुआ ये है कि उसकी बहुत सी डेफिनेशंस है, बट अल्टीमेटली ऑब्जेक्टिव एक ही है। ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। लामा साहब ने बड़ी खूबसूरती से दुआ को डिफाइन किया। अभी हमने प्रोफेसर साहब से भी बात करनी है, लेकिन उससे पहले ऑफ कोर्स हमें ज्वाइन किया है सैयद शिफा अली काजमी ने। अस्सलामु अलैकुम। हम आपके पास आएंगे बेटा कलाम के लिए, लेकिन उससे पहले प्रोफेसर साहब प्लीज़, एंड बाय द वे व्यूअर्स, आप कॉल कर सकते हैं 03-17-24-24-645 पे और हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा बन सकते हैं, सवाल पूछ सकते हैं। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं जी आपका और सिटी 42 की पूरी टीम का शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने इस शहरी की ट्रांसमिशन में हमें दावत देकर मौका फराहम किया। जहाँ तक दुआ के मफहूम का ताल्लुक है, तो दुआ दरअसल, जैसे अपना अहमद रज़ा साहब हमदानी साहब ने भी बयान किया कि दुआ पुकारने को भी कहते हैं, इल्तिजा को भी कहते हैं। एक माना दुआ का मफहूम ये देता है कि दुआ अल्लाह के यहाँ बंदगी है, और ये इंतहाई तज़ल्लुल के साथ, यानी इंतहाई इनकसारी के साथ, इंतहाई आजजी के साथ अपने रब को मनाने का नाम दुआ है। फुकहा ने इस पे बात की, और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद इस दुआ को इतना पसंद फरमाया कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने सूरह मोमिन में आयत नंबर 60 में इरशाद फरमाया, قال ربكم ادعوني استجب لكم, का ऐ प्यारे हबीब, अल्लाह ताला फरमाता है कि आपका रब, उससे दुआ मांगो, आपका रब कहता है दुआ मांगो, अस्तजिब लकुम, मैं तुम्हें उसका अता करूँगा, तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। अब इसके साथ आगे रिलेटेड जो बात की, अब यहाँ तो बात ये कर दी ना कि मुझसे दुआ करो तो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। अल्लाह पाक ने अपनी उलूहियत का इजहार, बंदों के साथ मोहब्बत का इजहार यहाँ कर दिया। लेकिन जो अगली बात है, फरमाया इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन। अब्बा जी, ये इसके साथ ये बात करना कि बेशक वो लोग जिन्होंने तकब्बुर किया और मेरी इबादत की तरफ, मेरी इबादत से रूगरदानी की, तकब्बुर किया उन्होंने दिल से, सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन, तो अनकरीब उनका ठिकाना जहन्नम है। इसका माना ये हुआ कि दुआ के बिल्कुल बाद तकब्बुर का, तकब्बुर की बात करना और जहन्नुम की बात करना, माना यह है कि दुआ दरअसल बंदगी और आजजी का नाम है। बेशक। और दुआ करने वाला जब अल्लाह के हुजूर हाथ उठा देता है, अल्लाह से मांगता है, और आप जानते हैं हम आपस में भी अगर देखें, बंदों का भी हाल है, अगर बंदे के अंदर गैरत है तो वो किसी के आगे हाथ फैलाना अपनी इज्जत को समझता है कि वह तजलील हो रही है। लेकिन अल्लाह के हुजूर जब बंदा दुआ मांगता है और तज़ल्लुल करता है, इनकसारी करता है, अपने गर्दन को झुका देता है, इसका एक माना उसकी बंदगी बन जाता है, और दूसरा माना अल्लाह की अबूदियत को कबूल करना हो जाता है, और तीसरा माना उसके दिल से तकब्बुर का इजहार, यानी तकब्बुर को ख़त्म करने का इजहार होता है। तो कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको जो अपने मांगने के साथ तकब्बुर की बात की है, तो हमें पता चलता है कि दुआ दरअसल अल्लाह के हजूर में आजजी का नाम। बेशक। वैसे एक बात जो अमीबे ने ब्रेक से पहले व्यूअर्स एक थ्रो दिया था, एक बात को, कि बल्कि शुरू में जब प्रोग्राम स्टार्ट किया था, ये मैं बचपन से एक सवाल पूछती आ रही हूँ, जब नानू भी कहती थी कि चलो मेरा बच्चा हाथ उठाओ और दुआ मांगो, तो मैं हमेशा कहती थी अगर अल्लाह मियाँ को हर चीज़ पता है तो उनको पता होना चाहिए कि मेरे दिल में क्या है। जिस तरह बंदा बचपन में, और मुझे याद है क्योंकि फिर मेरे बेटे हमजा ने भी मुझसे यही सवाल किया कुछ साल पहले कि मम्मा अल्लाह मियाँ को जब हर चीज़ का पता है तो फिर मुझे मांगनी क्यों पड़ती है। देखिए, वही वाली बात है, माँ को पता है कि बच्चे को क्या क्या चाहिए तो माँ उसको प्रोवाइड करती रहती है, बल्कि शायद उसकी ज़रूरत से ज़्यादा ओवर प्रोवाइड करती है। सो ये आप दोनों से सवाल है, अगर अलावा साहब रब ताला को दिलों का हाल पता है, हमारी शहरा से ज़्यादा करीब है, 70 माँओं से ज़्यादा हमें प्यार करता है, पत्ता नहीं हिल सकता रब ताला की इजाज़त के बगैर, तो फिर दुआ मांगनी क्यों पड़ती है? इसी इतराज़ के साथ दो इतराज़ मज़ीद होते हैं। एक और इतराज़ ये कि अल्लाह की रज़ा में मुदाखलत है दुआ,
ये लोगों के ज़ेहन में ख्याल आता है कि हमें तो उसकी रज़ा पे राजी रहना चाहिए, रज़ा बे कज़ा व तस्लीम अल अम्र, जो रब चाहता है जो रब चाहता है फिर हम उससे मांगे क्यों। एक दूसरा ये कि जो हमारे मुकद्दर में वो तो हो चुका है, फैसला कर लिया उसने, अब हम उसके फैसले को बदली क्यों करवाएं। अच्छा जी, आपने तो बदली हो जाएगी, सारे मेरे टीनेज के सवाल जो है ना वो आपने कवर कर दिए। इसी के साथ ये सवालात जहन में आते हैं, चूंकि इंसान तजस्सुस से ही सीखता है, सवाल से ही सीखता है, इसलिए इंसान के जहन में ये सवाल पैदा होते हैं। लेकिन इस मंजिल पे मैं ये अर्ज करूँगा एक ही बात के साथ तीनों सवालों का रद्द, कि अल्लाह हमें दावत देता है उदऊनी, जिस तरह अल्लामा साहब अपना कादिर साहब ने इरशाद फरमाया आयत की तरफ फरमाई, उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझसे दुआ करो, यानी अल्लाह के हुक्म की तामील हो रही है हमारे जो उससे दुआ मांग रहे हैं, पहला हमारी हुक्म की तामील हो रही है, दूसरा अद दुआ मुखल इबादा, इबादत का मगज दुआ है, अद दिला दुआ सिलाहुल मोमिन, दुआ ये सर नबी अकरम की अहदीस मुबारका है, अद दुआ सिलाहुल मोमिन, दुआ मोमिन का हथियार है, अद दुआ अमूदुद्दीन, दुआ दीन का सतून है, ये सारी दुआ की मंजिलें। जब इंसान खुदा की तरफ मुतवज्जे होता है तजर और इंकसारी के साथ उसकी बारगाह में हाजिर होता है, उस वक्त इंसान की खुद कैफियत के अंदर, खुद कैफियत के अंदर इंसान के लिए ना इन्नल खालक इंसाना ज़ईफा, हमने इंसान को ज़ईफ़ बनाया, कमज़ोर बनाया, अब कमज़ोर जो है उसको ज़रूरत है सहारे की, और वो सहारा दुआ के बगैर मिल नहीं पाता, इसलिए इंसान की तजर इंकसारी इसी में है कि उससे दुआ करे हुक्म की तामील में। अगरचे खुदा जानता था कि मैं जानता हूँ, अगरचे खुदा जानता है कि मेरी तकदीर मुकद्दर है, अगरचे फिर भी कहता है कि मुझसे दुआ मांगो, बट दुआ एक ढाल है जो आपको जो आप सिला उल मोमिन ढाल है, उसका असला है, असला है, मतलब वो इंसान को जन्नतुल मोमिन, दुआ मोमिन की ढाल है। अच्छा प्रोफेसर, मैं आपकी तरफ आऊंगी, लेकिन कॉलर भी हैं, आमिर लाहौर से, आज का टॉपिक कुछ ऐसा है कि चाहते हैं कि ज्यादा कॉल्स नहीं। जी अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। जी वालेकुम सलाम, कैसे आमिर भाई, ठीक है, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। जी भैया बताइए क्या सवाल है आपका। जी मुझे अल्लामा साहब से सवाल करना है, आज का आपका जो मौजू है दुआ के हवाले से बहुत इम्पोर्टेंट मौजू है, अल्लामा साहब से मैं ये जानना चाहता हूँ ये दुआ है इसकी कोई खास घड़ी होती है, इसकी कबूलियत का कोई खास टाइम होता है? क्या अच्छा सवाल आपने पूछा है, तो बल्कि हम अपने दोनों स्कॉलर से इस सवाल की तरफ चलते हैं। बिल्कुल सही, थैंक यू सो मच आमिर भाई कॉल करने का। क्या दुआ की कोई खास कड़ी होती है जो कबूलियत का वक्त से कहते हैं? जी जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये अच्छा सवाल है, दुआ की खास कड़ी होती क्या है नहीं होती। सबसे पहले तो मैं इसमें ये जवाब दूंगा कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हर रात में एक ख़ास सात आती है, हर रात में, और उस रात में अल्लाह से जो मांगा जाए अल्लाह कबूल कर लेता है। तो मैं यहाँ ये अर्ज़ करूँगा जिस जिन लम्हों में इस वक्त हम बैठे हुए हैं, ये तहज्जुद का वक्त है और अल्लाह की बारगाह में हुजूरी का वक्त है, और कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने ख़ास बंदों के लिए फरमाया कि वो इस वक्त में उठकर अल्लाह से दुआ मांगते हैं। तो एक तो हर रात में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया एक ख़ास घड़ी आती है जिसमें दुआ की जाए तो वो कबूल होती है। दूसरा एक ख़ास वक्त ये है, दो दुमो जुमा हम पढ़ते हैं तो जुमे के दिन भी एक ख़ास घड़ी आती है, और आज है भी जुमे का दिन, आज है भी जुमे का दिन। तो ये आमिर भाई ने सवाल किया तो मेरा ख्याल वो दोनों बातें जमा हो गई हैं, उस वक्त में सवाल किया जिस वक्त में वो ख़ास घड़ी मुमकिन है मौजूद हो, और उस दिन में सवाल किया जो आगे आ रहा है जुमे के दिन में वो ख़ास घड़ी आती है जिसमें अल्लाह दुआ कबूल फरमाता। बिल्कुल सही अलामा साहब, बट इसमें आप अगर कोई एडिशन करना चाहें, क्योंकि ये भी तो कहा जाता है कि ऐसी बातें नहीं करते, कभी भी कबूलियत का वक्त हो सकता है, इस पर भी डांट पिटती रही है सारा बचपन। ये सही डांट पड़ती रही है, एग्जैक्ट ये है कि जब दिल से दुआ निकलती है वही दुआ कबूलियत वक्त है, उसमें जब आंखों में इंसान के आंसू हो, इंसान खुदा की तरफ मुतवज्जे हो हमा वक्त किसी वक्त भी, क्योंकि वो कहते हैं उदूनी सजे बिला को मुझसे दुआ करो, वक्त नहीं बताया किस वक्त दुआ करो। हाँ कुछ औकात ऐसे हैं कि जिस वक्त दुआ कीजिए, अजान हो रही हो दुआ मांगे, दुआ कबूल होती है, अफ्तार का समा हो, अफ्तार का वक्त करीब हो, यानी अफ्तार के लिए दस्तरखान भी मौजूद हो, दुआ मांगे दुआ कबूल होती है, दस्तरखान की तरफ हाथ खाने की तरफ बढ़ाएं दुआ मांगे दुआ कबूल होती है, किसी फ़कीर को गरीब को खुदा की रज़ा के लिए दें, देते हुए दुआ मांगे दुआ कबूल होती है, इस तरह बहुत से वुज़ू करते हुए दुआ मांगे दुआ कबूल होती है, मुसल्ले पे जाते ही दुआ मांगे
खुदा की बरगाह में हाज़िर होती, दुआ कबूल होती है। यानी ज़िंदगी के हर लम्हे में जब इंसान खलूस नीयत के साथ उसके माजर में हाज़िर हो के उसको अपना रब समझ के ख़ुद उसका बंदा बन के उससे इल्तजा करेगा, वो खुदा अता करेगा इंशाअल्लाह। यहाँ पे हमें व्यूअर्स ब्रेक की तरफ जाना है, लेकिन कलाम सुनते हुए हम ब्रेक की तरफ जाएंगे, तो सैयद शिफा अली काज़मी की तरफ चलते हैं। जी भाई पर कुर्बान जमाना है, एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान जमाना है, जो रब दुआलम का खुद पार लगाना है, सैयदा के वो बाबा है, हसनैन के नाना है, जो रब दुआलम सल करीमों की लजपाल घराना है नसल करीमों की लजपाल घराना है, जो रब दो आलम का हसनैन के कदमों में हर एक खजाना है, हसनैन के कदमों में हर एक खजाना है, जो रब दुआलम दिल में हो याद तेरी गो
फिर तो खलवत में अजब अंजुमन आराई हो, फिर तो खलवत में अजब अंजुमन आराई हो। आस्ताने बंद जब ख्वाब अजल से हो हसन खुलने देते आज जो ऐब किसी पर नहीं खुलने देते कब वो चाहे हश्र में रुसवाई हो, कब वो चाहेंगे मेरी हश्र में रुसवाई हो। कभी ऐसा के फैलने से पहले न भी काई हो, दिल में हो याद तेरी गोशाए तन्हाई हो, फिर तो खलवत में अजब अंजुमन आराई हो।
आज जो किसी पर नहीं खुलने देते, आज जो चाहेंगे मेरी हश्र में रुसवाई हो, कब वो चाहेंगे मेरी हश्र में रुसवाई हो, और कभी ऐसा ना हुआ के फैलने से पहले न भी काई हो, आस्ताने पे तेरे सर हो अजल ताने पे तेरे सर हो अजल लाई हो, फिर तो ऐ जाने जहां तू भी तमाशाई हो। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। हम आज बात कर रहे हैं दुआ से रिलेटेड, और वक्त की कमी की वजह से अभी हम यही डिस्कस कर रहे थे ब्रेक में। तो सबसे ज़्यादा जो मेरा गिला इस वक्त होता है वो ये होता है कि हमारा टॉपिक जो है वो पूरी तरह डिस्कस नहीं हो पाता, और अभी बहुत सी बातें हैं करने को दुआ से रिलेटेड, बदुआ से रिलेटेड। चलिए एक जल्दी से क्लैरिटी ले लेती हूँ प्रोफेसर। बदुआ, क्या बदुआ कोई चीज़ है? लोग कहते हैं ना बदुआ दे दी, तू गर्क हो जा, तुझे ये हो जा, तुझे वो हो जा, क्या ऐसी जो बद दुआएं होती हैं वो भी लगती हैं? जी बिल्कुल लगती हैं। हदीस पाक में मजलूम की बद दुआ से बचे, हाय जिसको कहते हैं, जी हाय जिसे कहते हैं, हाँ कहते हैं जिसे पड़ जाती है, बद दुआ लगती है। और मजलूम की बद दुआ जो है वो बहुत, किसी तरह माँ की बद दुआ अगर वो दिल से दे दे तो वो भी लगती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन चीज़ों का भी, यानी हशरियत हमें इससे रोक दिया, किसी की बद दुआ लेने से बचो। मैं तो अपनी अम्मी को बहुत टॉर्चर करती हूँ, तो मैं तो गई काम से। आपको भी दिया वो नहीं करना चाहिए ऐसा। अच्छा यार, शायद इन हरकतों से अगर इज्तनाब करें, ऐसे व्यूअर्स सच्ची बात है बंदा अपने मोड में और अपनी मूड में कभी कभी बहुत नेगेटिव बिहेवियर की तरफ भी चला जाता है, लेकिन थोड़ा सेल्फ कंट्रोल भी एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है जी। अलावा साहब एक यही वाली बात बदुआ से रिलेटेड, क्योंकि मैंने नोट किया कि डिफरेंट स्कॉलर्स का डिफरेंट पर्सपेक्टिव है। जैसे सरफराज शाह साहब से बात करते तो शाह साहब ये कहते हैं कि बदुआ नहीं लगती, बट बहुत से लोग कहते हैं लगती भी है, आप क्या कहेंगे? यानी मैं इसमें ये कहूँगा कि देखें, दुआ एक अमल हसन है, और अमल हसन जो दुआ है ज़रा वो पुकारना है अल्लाह को, तो उसमें बदुआ का जो कंसेप्ट है उस हवाले से, जब इंसान किसी पे जुल्म करता है या किसी के ऊपर इंसान अपना तसल्लुत जमाना चाहता है, इसी तरह जब वो कोई मज़लूम होता है तो उसकी दुआ खुदा सुनता है, वो दुआ होती है उसकी तरफ से, तो ज़ाहिरन इसके लिए वो बद हो जाती है, वो समझता है कि मेरे लिए बद हो गई।
ورنہ دعا دعا ہے. مظلوم بھی خدا سے یہی کہتا ہے خدا انصاف فرما دے, عدل فرما دے. اچھا ابو دھابی سے کال ہے طاہر کی. جی السلام علیکم طاہر بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی طاہر بھائی جلدی سے سوال پوچھ لیں. ہیلو ہیلو. اچھا جی لائن کٹ گئی, طاہر بھائی نے کال کی تھی لیکن خیر ہمارے انہوں نے ادھر یہ سوال پوچھ لیا تھا ان سے. ہم یوزلی پوچھ لیتے ہیں کہ کیا آپ کا کوسچن ہے, تو ان کا سوال اس چیز سے ریلیٹڈ تھا کہ دعا کن لوگوں کی مطلب کن لوگوں کی دعا قبول ہوتی ہے اور کن لوگوں کی دعا نہیں قبول ہوتی. کیا ایسے لوگ بھی ہیں جن کی دعا قبول نہیں ہوتی؟ جی ہاں, شریعت میں ایسے لوگ بھی ہیں جن کی دعا قبول نہیں ہوتی, اور اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص حرام کھاتا ہے, حرام کھانے والے کی دعا قبول نہیں ہوتی. جی بڑی مشہور حدیث پاک ہے کہ ایک شخص نے آ کے 25 سوال کیے, تو اس نے ایک یہ سوال کیا کہ میں مستجاب الدعوات بننا چاہتا ہوں. مستجاب الدعوات مطلب میں جو بھی دعا مانگوں اللہ قبول کر لے. تو آپ نے فرمایا کہ اپنے پیٹ کو حرام سے محفوظ رکھ. اگر آپ کسی کا حق کھاتے ہیں اور اپنے پیٹ میں جہنم ڈالتے ہیں تو اس سے دعا جو ہے بد دعا قبول نہیں ہوتی. امام قشیری نے رسالہ قشیریہ میں ایک مقولہ لکھا ہے, وہ کہتے ہیں کہ الدعاء مفتاح الحاجہ, دعا جو ہے یہ حاجت کی کنجی ہے, اسے کھولتی ہے. لیکن اسنانہ لقم الحلال, لیکن اس کے جو دانے, اب دیکھیں نا چابی ہوتی ہے تالے میں لگتی ہے, اگر ایک چابی اس کے دانے جو بنائے جاتے ہیں اب آپ دوسرے تالے میں استعمال کریں تو ظاہر ہے وہ کبھی نہیں کھلے گا. وہ دانے اسی وقت جب جس تالے کے ساتھ ملتے ہیں وہی اس کو کھولے گا. اب وہ کہتے ہیں کہ اسنانہ لقم الحلال, اگر حلال کا لقمہ کھانے والا ہے تو وہ مستجاب الدعوات بن جاتا ہے. تو جس طرح کوئی اور چابی کسی اور چابی کو تالے کو نہیں کھول سکتی, دعا بھی اللہ کی بارگاہ میں اس شخص کی قبول ہوتی ہے جو اپنے پیٹ کو حرام سے پاک رکھتا ہے. صحیح. اور حرام کھانے والے کی اور دعا حرام کھانے والے کی دعا قبول نہیں ہوتی. اچھا اب یہاں گفتگو کو اس میں ایک اور حدیث پاک میں عرض کر دوں. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ بندہ اللہ کے حضور میں گڑ گڑاتا ہے, روتا ہے, زاری کرتا ہے, مگر اس کی دعا قبول نہیں ہوتی کیونکہ وہ اپنے پیٹ میں حرام ڈالتا. اور ایک اور شخص, اگر آپ کے حق میں کوئی چیز ٹھیک نہ ہو, یہ بھی کافی مطلب میں نے اسکالر سے سنی ہے بات کہ یہ صحیح ہے علامہ صاحب کہ اگر آپ کے حق میں کوئی چیز ٹھیک نہیں ہے تو آپ چاہے گڑ گڑا کے بھی مانگے, کبھی کبھی آپ کی وہ دعا قبول نہیں ہوتی, مگر اس کے عوض آپ کو کوئی اور چیز دے دی جاتی ہے. یہ کریکٹ بات ہے علامہ صاحب؟ ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے کہ جو آپ کے نصیب میں جو آپ کے لیے بہتر نہیں ہے وہ خالق مطلق اس کے بارے میں بہترین فیصلہ فرمانے والا ہے. آپ کا ایک سوال کہ دعا کس کی قبول نہیں ہوتی. نبی اکرم کے پاس ایک اعرابی آیا اور آگے اللہ تعالیٰ کا یا رسول اللہ خدا کہتا ہے ادعونی استجب لکم, مجھ سے دعا مانگو میں قبول کروں گا, اور میں اس سے صبح دوپہر ہر وقت اس سے دعا مانگتا ہوں لیکن وہ میری دعا قبول نہیں کرتا. تو رسول خدا نے اس کی طرف دیکھا اور غضبناک ہوئے, فرمایا وہ خدا تمہاری دعا کیسے قبول کرے کہ تم اس کی اللہ کی یکتائی پہ ایمان زبان سے کہتے ہو کہ میں ایمان لایا لیکن تمہارے قول اور فعل میں خدا پر ایمان یعنی خدا کی یکتائی پر ایمان نہیں ہے. تم کہتے ہو میں محمد کی رسالت پر ایمان لایا لیکن تمہیں رسالت کا ایمان تمہارے قول اور فعل سے ظاہر نہیں ہے. تم قرآن پر ایمان رکھنے کا اعلان کرتے ہو لیکن قرآن پر تم عمل نہیں کرتے. اسی طرح کعبے پہ ایمان کی بات کی, اسی طرح فرمایا کہ تم امر بالمعروف نہیں کرتے, نہیں منکر نہیں کرتے, حرام سے نہیں بچتے, جس طرح قاضی صاحب نے کہا کہ تم لقمہ حرام سے نہیں بچتے, خدا تمہاری دعا کیسے. اس نے کہا خدا, رسول خدا نے پھر اس دعا کے اس بات کے آخر میں فرمایا خدا تمہاری دعا تب قبول کرے گا جب تم امر بالمعروف کرو گے, نہیں منکر کرو گے, اور خدا کو خدا مانو گے, رسول کا حکم مانو گے, قرآن پہ عمل کرو گے. فائنل ایک بات کہتے ہیں کہ دعا ہم لوگوں کے پاس جاتے ہیں دعائیں کروانے کے لیے, بالکل ٹائم ختم ہو گیا تو کلوز ہو کر اس بات پہ, تو کس کے پاس دعا جانے سے دعا قبول, آپ سمجھ رہے ہیں؟ اپنے لیے تو آپ نے دعا کی ہی, لیکن اکثر کہتے ہیں نا کہ میرے لیے دعا کرنا, میرے لیے دعا کرنا, وہ کون سے لوگ ہیں جن سے اگر ہم کہیں کہ ہمارے لیے دعا کرے تو دعا قبول ہو جاتی ہے؟ یقیناً آپ اپنی والدہ جو ہے والدہ, وہ اپنی اولاد کے لیے جو دعا مانگے خدا اس دعا کو رد نہیں کرتا. آپ جب بھی کوئی دعا منگوانا چاہے اپنی ماں سے کہیں, ماں جب دعا مانگے گی اپنی اولاد کے لیے وہ خدا رد کبھی نہیں کرے گا. تو جو ہم اسی طرح اپنا علامہ صاحب کی بات تھوڑی میں آگے بڑھاتے ہوئے عرض کر دوں, والد کے متعلق بھی ایسا آتا ہے,
اور اسی طرح مریض کے پاس جائیں تو آقا نے فرمایا کہ اس کی عیادت کے لیے دعا کریں تو اور اس سے دعا کرواؤ, مسافر سے دعا کرواؤ, اس کی دعا قبول نہیں, اللہ تعالیٰ رد نہیں فرماتا. بٹ بات یہ کہ ویورز, ہم جو جا کے وہ جو کہتے ہیں نا کہ اللہ معافی دے, بہت سے لوگوں نے لٹرلی دکانیں کھولی ہوئی ہیں کہ آئیں ہم آپ کے لیے دعا کریں گے, اچھا اس دعا کے عوض آپ اتنے پیسے دے دے, ہدیہ چاہیے, جو بھی اس کو ٹرم لوگ یوز کر کے اس طرح کرتے ہیں. تو جب اگر آپ کی امی حیات ہے, ابو حیات ہیں, اللہ سب کے ماں باپ کو زندگی دے صحت آمین, آپ ان سے جا کے کہیں, آپ یہ جو ساری آپ کے پاس اتنے آپشنز ہیں, ضروری نہیں ہے کہ کسی ان نون پرسنالٹی جنہیں آپ نہ جانتے ہیں نہ پہچانتے ہیں ان کے پاس جا کے ان کو پیسے دے کے اپنے لیے دعا کریں. اور سب سے بڑی بات یہ, اپنے فرائض کو پورا کریں, پانچ وقت کی نماز پڑھیں, اور ہر بار اپنی نماز کے بعد جب دعا کا وقت آتا ہے تو اپنے لیے اور اپنے جو قریبی لوگ ہیں ان کے لیے دعا کریں. انشاءاللہ اگر جائز چیز کی دعا کر رہے ہیں تو رب تعالیٰ اسے ضرور پورا کرے گا. تو تھوڑا سا اگر ہم تکیہ نسی اور نگیٹو چیزوں میں سے نکل کے ان چیزوں کی طرف جائیں جو ہمیں شریعت اور ہمارا مذہب اور آف کورس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آیت طیبہ سے ہم جو سیکھتے ہیں, تو ہماری زندگی میں کوئی کوسچن نہیں رہنا چاہیے. آج کا پروگرام یہاں کنکلوڈ کرتے ہیں. ویسے گفتگو اتنی ڈیٹیل میں نہیں ہوئی جتنی خواہش تھی, انشاءاللہ ویورز زندگی رہی تو افطار ٹرانسمیشن میں سٹی 42 پہ ملاقات ہوگی.